आपने जो पिछली बार सीएनसी पे ऑफर निकाला था, बहुत लोग मैसेज कर रहे थे, कॉल कर रहे थे कि उसमें कुछ फायदा नहीं हो रहा, तो इस बार कुछ ऐसा दे दो कि दुकानदार सब खुश हो जाए। ऑफर निकालना है? हाँ ऑफर निकाल दो। सीएनसी हाँ 630 रुपए की पिछली बार हमने आपको 630 रुपए में दिया था। हाँ। इस बार 620 रुपए की सीएनसी, 2% लेस दिया था, इस बार 4% लेस। 4% लेस। 100 पे 2 पेटी, 120 पे 3 पेटी। आओ ले जाओ, जल्दी आओ, जल्दी पाओ। मतलब फ्री तो गए क्या पेटी 120 पे? 120 पे 3 पेटी, 100 पे 2 पेटी, 620 रुपए रेट रहेगा इसका। अच्छा। और 4% लेस दूंगा। अरे वाह, अब खुश हो जाएंगे सब। हाँ जी हाँ जी।